नमस्कार, स्वागत है आपका वी टाइम न्यूज पर और आपके साथ मैं हूं पहली चौहान। बढ़ते हैं खबरों की ओर। मुर्शिदाबाद के विभिन्न हिस्सों में कल शाम से बारिश शुरू हो गई है और अभी भी बारिश हो रही है। कुछ जगहों पर सड़कों पर पानी जमा हो गया है। सड़कों पर बहुत कम लोग नजर आ रहे हैं। लोग लंबे समय से इस बारिश का इंतजार कर रहे थे, लेकिन कल शाम से ही मुर्शिदाबाद में मानसून आ गया है। लोगों को मिली है राहत। वी टाइम न्यूज के लिए मुर्शिदाबाद से मिलन सरकार की रिपोर्ट।